हाय फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आप सबको सुस्वागतम। तो आज हम लोग चैलेंज कर रहे हैं चिकन बिरयानी। तो चैलेंज में हम नहीं कर रहे, पप्पू कर रहे हैं और रूपा कर रहा है, ठीक है। तो चैलेंज का ये लोग कर रहे हैं, तो आप लोग वीडियो देखते रहिए, कौन कितना जल्दी खा सकता है। अब देखिए कौन कितना जल्दी खा पाता है। तो 3, 2, 1। सामने बिरयानी लिया है, सलाद क्या रुपा जीतने वाला है। सेकंड लग रहा है कि रुपा जीत गया है, थोड़ा सा बचा हुआ है। खाने का स्पीड ज्यादा है। रूपा जल्दी करो, और थोड़ा सा तो है। रूपा जीतने वाला है, देख लीजिए। पप्पू सिंह हारने वाला है। कि लड़का हो कि लड़की का साथ हार रहा है। जल्दी करो, आपको आने वाला है। थोड़ा सा बचा, देखिए रूपा भी पूरा खत्म कर लिया है, थोड़ा सा बचा है। यार मैं हार चुका हूँ। हेलो दोस्तों, मैं हार चुका हूँ। मैं अपनी हार स्वीकार कर लिया हूँ, किंतु हमारे वीडियो को जरूर लाइक और शेयर करें। तो सच अरे यार मैं हार चुका हूँ, रूपा जीत गई है, किंतु हमारे वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना तो न भूलें।